नमस्कार दोस्तों, मैं देवेंद्र यादव एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं हमारे YouTube चैनल डीजे फुलफिल डिजायर्स पर। और आज मैं आपके वो सभी डाउट्स क्लियर करना चाहूँगा जो आपके दिमाग में चल रहे हैं राजस्थान हाई कोर्ट के एलडीसी का जो अभी एग्जाम हुआ है उसको लेकर कि हमारा सीपीटी कैसा होगा और उसमें क्या कुछ आने वाला है। दोस्तों, ये जो सीपीटी होता है इसके अंदर दो चीजें इंक्लूड की जाती हैं, एक तो कंप्यूटर एफिशिएंसी टेस्ट और दूसरा कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट। ठीक है, तो इसके अंदर जो जो चीजें कवर की जाती हैं वो सभी आज हम डिस्कस करेंगे और उनके बारे में आपको बताएंगे कि किस प्रकार से आप उनकी तैयारी कर सकते हैं और कैसे आप इस एग्जाम में सफलता पा सकते हैं। ठीक है, तो जो जो चीजें आज हम इसमें कवर करने जा रहे हैं वो है, पहला है लेटर फॉर्मेटिंग। इस एग्जाम के अंदर सबसे पहले हमें एक लेटर दिया जाता है जो हमें लिखना नहीं होता, हमें सिर्फ उसको फॉर्मेट करना होता है, ठीक ढंग से उसको अरेंज करना होता है। ठीक है, और दूसरा होता है इसमें पैराग्राफ फॉर्मेटिंग। हमें पैराग्राफ मिलता है और उसके अंदर भी कुछ फॉर्मेटिंग करनी होती है, इनके बारे में हम अभी डिटेल से जानेंगे। अभी मैं बता रहा हूँ आपको कि क्या क्या चीजें इसमें आपको करनी पड़ती हैं। तीसरी चीज होती है इसमें एक्सेल और सेपरेट शीट के ऊपर काम करना। एक टेबल बनानी होती है, टेबल भी दी जाती है, उसमें भी आपको एक तरीके से फॉर्मेटिंग ही करनी होती है। कुछ बेसिक से फॉर्मूलाज का यूज पूछ लिया जाता है। ठीक है, और जो सबसे महत्वपूर्ण चीज है इसके अंदर वो है आपका टाइपिंग टेस्ट। ठीक है, तो ये जो टाइपिंग टेस्ट होता है इसमें ही ज्यादातर बच्चे फेल कर जाते हैं। ठीक है, तो टाइपिंग टेस्ट की प्रैक्टिस सबसे ज्यादा जरूरी है। दोस्तों, जो ये ऊपर वाले जो तीनों पॉइंट हैं आज मैं आपके सामने क्लियर कर दूंगा, और इन तीनों पॉइंट्स के अंदर चाहे वो लेटर फॉर्मेटिंग हो, चाहे पैराग्राफ फॉर्मेटिंग हो, चाहे एक्सेल पर या सेपरेट शीट पर काम करना हो, आपको दिक्कत नहीं आने वाली। फोर्थ जो चीज है यहाँ पे जो मेंशन की गई है टाइपिंग टेस्ट, इसमें आपको दोस्तों लगभग 1 महीने की मेहनत चाहिए और वो भी रेगुलर आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा, तब जाके आपका ये टाइपिंग टेस्ट क्लियर हो पाएगा। अगर अभी आपको टाइपिंग की प्रैक्टिस नहीं है तो। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नंबर 1 से शुरुआत करते हैं। लेटर फॉर्मेटिंग, किस तरह की लेटर हमें प्रोवाइड किया जाता है और हमें उसमें क्या फॉर्मेटिंग करनी होती है, चलिए देखते हैं। सबसे पहले जैसे यहाँ पर हमें एक लेटर दिखाई दे रहा है, इसके अंदर ये जो लेटर है इस लेटर को हमें ठीक ढंग से अरेंज करना है। ठीक है, अलग अलग तरह के बहुत सारे लेटर्स होते हैं। तो दोस्तों देखिए, अभी आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा जो ये सेंडर का एड्रेस है ये राइट साइड में अलाइन किया हुआ है, जो कि आज के दिन चाहे सेंडर का एड्रेस हो चाहे रिसीवर का एड्रेस हो, हेडिंग जो होती है वो किस साइड में होती है, लेफ्ट साइड में अलाइन होती है। तो हम इसको यहाँ से सिलेक्ट करेंगे पूरे इसको, और सिलेक्ट करने के बाद इसको क्या कर देंगे, लेफ्ट अलाइन। ठीक है, यहाँ से लेफ्ट अलाइन कर देंगे, ये हमारा लेफ्ट अलाइन हो जाता है। और इसके बाद में यहाँ पे हम एक टैब दे देंगे। ठीक है, अगर यहाँ पे ऊपर फ्रॉम लिखा हुआ हो तो, नहीं तो टैब देने की आवश्यकता नहीं होती। ऐसे ही जो ये जहाँ पर हम भेज रहे हैं उनका एड्रेस है रिसीवर का, तो यहाँ पे हम इसको भी लेफ्ट अलाइन करेंगे। ठीक है, और अगर टैब ना दी गई हो तो टैब दे देंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। उसके बाद आता है हमारा सब्जेक्ट। ठीक है, यहाँ पे सब्जेक्ट होगा, फिर डियर सर करके यहाँ पे सैल्यूटेशन होता है। ये भी अगर आपको राइट साइड में मिले या मिडल में मिले तो इसको आप लेफ्ट अलाइन करें। उसके बाद में क्या होता है, जहां से ये बॉडी शुरू होती है लेटर की, वहां पे भी आपको एक टैब देना होता है। ठीक है, तो इस प्रकार से आप इसको एक सही ढंग से अरेंज करेंगे। और उसके बाद में जो नीचे यहाँ पे जो समराइज करना होता है हमें लेटर को, तो बॉडी के बाद में जो भी कुछ ये लिखा हुआ होता है आपका यूअर्स फेथफुली, नेम, जगह, डेट, इसको भी आप क्या करेंगे, कंप्लीटली लेफ्ट अलाइन कर देंगे। ठीक है, तो ये आपका एक सही ढंग से लेटर अरेंज हो जाता है। ठीक है, तो ये था दोस्तों आपका लेटर अरेंजमेंट। और अब हम चलते हैं नेक्स्ट पार्ट पे, जो कि है हमारा
पैराग्राफ फॉर्मेटिंग। पैराग्राफ फॉर्मेटिंग में क्या होता है कि हमें एक पैराग्राफ दे दिया जाता है और इस पैराग्राफ के अंदर हमें फॉर्मेटिंग करनी होती है। कुछ क्वेश्चंस होते हैं जिनको हमें सोल्व करना होता है इसके अंदर। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन से उठाते हैं। यहाँ पे मैंने आपके लिए वो सभी क्वेश्चन डाल दिए हैं जिनके आने की संभावना है, ठीक है। और इससे बाहर आने की चांसेस बहुत कम है कि आपसे इससे बाहर कोई क्वेश्चन पूछे, ठीक है। फाइंड द वर्ड डिस्कवर एंड बोल्ड इट। आपको पैसेज के अंदर डिस्कवर्ड वर्ड ढूंढना है और डिस्कवर को आपको क्या करना है, बोल्ड कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये मिल गया हमें डिस्कवर। इस डिस्कवर पे जाके आप इसको सिलेक्ट करेंगे और सिलेक्ट करने के बाद जो ये आपको फॉन्ट, जो आपका ये पूरा ग्रुप है इसके अंदर आपको बी दिखाई दे रहा है, ये आपका फॉन्ट बोल्ड कर देगा, ठीक है। ये आपका डिस्कवर जो है ये बोल्ड हो चुका है। फर्स्ट क्वेश्चन सोल्व हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। चेंज द फॉन्ट कलर ऑफ द वर्ड नेसेसरी, ठीक है। आपको इस फॉन्ट का क्या करना है, कलर चेंज करना है नेसेसरी का। यहाँ पे आपको ये भी कह सकता है कि आप इसको येलो कीजिए, आप इसको ब्लू कीजिए, आप इसको रेड कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपको चेंज करना है नेसेसरी। देखना पड़ेगा कहाँ पे है नेसेसरी इसमें। ये देखिए फर्स्ट लाइन में ही नेसेसरी है, तो इसको आपको सिलेक्ट करना होगा और फिर इसका फॉन्ट कलर चेंज करना होगा। जो भी इसमें पूछा जाए वो, जैसे हम इसका रेड कर देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन उठाते हैं। अंडरलाइन द वर्ड वर्थवाइल। आपको इसमें वर्थवाइल देखना होगा, ये हमारा वर्थवाइल है और इसको हमें क्या करना है भाई, अंडरलाइन। जो ये यू दिखाई दे रहा है ये अंडरलाइन है, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में, चेंज द होल पैराग्राफ फॉन्ट इनटू एरियल ब्लैक फॉन्ट। दोस्तों जब हम इसके ऊपर जाते हैं तो यहाँ पे दिखाता है कि कैलिब्री के अंदर है और इसको हमें किस में चेंज करने के लिए बोला गया है, एरियल ब्लैक में। हम क्या करेंगे, इसको पूरे को सिलेक्ट करेंगे ऐसे, ठीक है। और सिलेक्ट करने के बाद में हम जाएंगे यहाँ पे फॉन्ट के अंदर और यहाँ पे एरियल ब्लैक सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो ये हमारा सारा का सारा किसमें हो जाएगा, एरियल ब्लैक में हो गया, ठीक है। इसी प्रकार से किसी भी फॉन्ट के नाम ये दे सकते हैं, उसमें से हमें वही फॉन्ट सिलेक्ट करके और बनाना होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट के अंदर क्या होता है, नेक्स्ट क्वेश्चन उठाते हैं। स्ट्राइक थ्रू द वर्ड ज्योग्राफिकल, ठीक है। इसमें अब हमें ज्योग्राफिकल वर्ड देखना है कहाँ पे है और उसको स्ट्राइक थ्रू करना है। ये देखिए दोस्तों यहाँ पे है ज्योग्राफिकल, तो इसको सबसे पहले हम सिलेक्ट करेंगे। दोस्तों कोई भी फॉर्मेटिंग करनी हो पहले उसको सिलेक्ट करना पड़ता है, ठीक है। तो और यहाँ पे ये जो ABC और इसके बीच लाइन दिखाई दे रही है, स्ट्राइक थ्रू, आपको इसको क्लिक कर देना है, ये स्ट्राइक थ्रू हो जाएगा, ठीक है। बीच से इसकी लाइन आ जाती है। ये आपका ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो गया। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, सेट द लाइन एंड पैराग्राफ स्पेसिंग एट 1.5। आपको क्या करना होगा, जो आपका पूरा पैराग्राफ है इसको आपको सिलेक्ट करना होगा और इसकी जो लाइन स्पेसिंग है यहाँ पे पैराग्राफ के अंदर, इसको 1.5 कर देना है। 1.15 था, इसको 1.5 कर देना है, ठीक है। ये आपका 1.5 हो गया, लाइन स्पेसिंग बढ़ गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है यहाँ पे कि हाईलाइट द वर्ड चार्म विद येलो कलर। आपको हाईलाइट करना है किसको, चार्म को। तो चार्म कर देखना है हमें, ये हमारा चार्म है और इसको हमें हाईलाइट कर देना किसमें, येलो में। ये हमारा येलो के अंदर हाईलाइट हो जाएगा यहाँ से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यूज द अलाइनमेंट जस्टिफाई फॉर द होल पैराग्राफ। ये जो हमारा पैराग्राफ है इसके लिए हमें कैसा अलाइनमेंट लेना है, जस्टिफाई। एट प्रेजेंट कौन सा अलाइनमेंट है, लेफ्ट, ठीक है। तो यहाँ पे ये लेफ्ट है, ये मिडल है, ये मतलब सेंटर, और ये हमारा राइट और ये जस्टिफाई। इसको हमें किसमें कर देना है, जस्टिफाई, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या निकला है हमारा यहाँ से, यूज रिप्लेस ऑप्शन एंड रिप्लेस द वर्ड स्टैम्प विद द वर्ड सीड। आपको यहाँ पे जो स्टैम्प वर्ड है इस पैराग्राफ के अंदर, ये देखिए यहाँ पे है, यहाँ पे है। तो इस स्टैम्प वर्ड को फाइंड करना है और रिप्लेस करना है, ठीक है। रिप्लेस करने के लिए बोला गया है किसमें, ये हमें रिप्लेस करना है। यहाँ पे देखिए आपको दिखाई दे रहा है फाइंड एंड रिप्लेस, तो आप रिप्लेस पे जाएंगे
और यहाँ पे रिप्लेस करेंगे किसको, स्टैम्प, STAMP, ठीक है। स्टैम्प को किसके साथ में, सील के साथ में, SEAL, ठीक है। तो हम जो भी जहाँ भी स्टैम्प हो उसको सील में रिप्लेस करेंगे और यहाँ पे हम रिप्लेस ऑल सिलेक्ट कर देंगे, ठीक है। वर्ड हैज finished searching the selection, 9 replacement were made, ठीक है। Do you want search remainder? No, ठीक है। ये हमारा हो गया है। जहां जहां हमारे पास में स्टैम्प था वहां पे सील हो गया है, ओके। ये हमारा फाइंड एंड रिप्लेस ऑप्शन था, यहाँ से हम इसको रिप्लेस कर दिए। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था हमारा, देखते हैं। यस, चेंज द फॉन्ट साइज ऑफ द होल पैराग्राफ 20। यहाँ पे हमें पूरे पैराग्राफ का साइज क्या कर देना है, इन्होंने कहा है कि 20 कीजिए। तो यहाँ पे कितना है, 16। हम इसको चेंज करके क्या कर देंगे, 20। ये हमारा 20 हो गया। तो दोस्तों ये थे एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस जो कि आपसे इसके अंदर पूछे जा सकते हैं। इसके अलावा हो सकता है आपसे ये इटैलिक करवा लें, ठीक है। इटैलिक के अंदर क्या होता है कि जैसे इस वर्ड के लिए, मैनी के लिए पूछ लिया कि इटैलिक कीजिए, तो आप इटैलिक करेंगे तो थोड़ा सा वर्ड हमारा स्लैंट हो जाता है, तिरछा हो जाता है, ठीक है। ये था हमारा पूरा पैराग्राफ फॉर्मेटिंग के अंदर। इससे बाहर कुछ नहीं पूछा जाता। हम इसको थोड़ा कम कर देते हैं पहले की जितना ही अब, यस, और आगे बढ़ते हैं। ठीक है दोस्तों, हमारे 2 पार्ट कवर हो चुके हैं, लेटर फॉर्मेटिंग एंड पैराग्राफ फॉर्मेटिंग। अब काम करना है हमें एक्सेल वर्कशीट पे। तो यहाँ पे जो एक्सेल या सेपरेट शीट जो होती है उसके अंदर हमें एक टेबल दी जाती है जिसमें कुछ डेटा होता है और उस डेटा के ऊपर ही हमें काम करना होता है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कैसे हमें काम करना है। देखिए दोस्तों, जैसे इस तरह की हमें एक टेबल दे दी गई है और इस टेबल से रिलेटेड, ठीक है, यहाँ पे हमें इन्होंने कुछ क्वेश्चंस भी दिए होंगे, अभी देखते हैं। ये देखिए, पहला क्वेश्चन इन्होंने दिया है फाइंड द करेक्ट वर्ड्स, टाइप्ड वर्ड्स माइनस मिस्टेक्स। करेक्ट वर्ड्स कैसे फाइंड करेंगे हम, टाइप्ड वर्ड्स माइनस मिस्टेक्स, ठीक है। ईच स्टूडेंट, फॉर ईच स्टूडेंट, हर एक बच्चे के लिए हमें करेक्ट वर्ड्स फाइंड करने हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लिखेंगे, कोई भी फॉर्मूला लगाएंगे एक्सेल में तो सबसे पहले इज इक्वल टू, और टोटल वर्ड है हमारे 350, सिलेक्ट करना है हमें, हो गया। उसके बाद में हमें क्या करना है, माइनस, और माइनस इसे मिस्टेक्स को, ठीक है। ये हमारा हो गया B3 माइनस C3, देन एंटर। हमारा जो करेक्ट वर्ड है वो आ चुका है। जैसे ही फर्स्ट सेल में हमारा यहाँ पे करेक्ट जो वर्ड्स है वो आते हैं, हम क्या करेंगे, इसके कॉर्नर पे जाएंगे और ये प्लस का निशान जैसे ही आए हम इसको क्लिक के साथ नीचे ड्रैग करेंगे। जैसे ही हम ड्रैग करेंगे हमारे सभी का कैलकुलेट होके हमारे सामने आ जाएगा कि करेक्ट वर्ड्स कितने हैं, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, फाइंड द नेट स्पीड। नेट स्पीड कैसे निकालना है भाई, करेक्ट वर्ड्स इसको डिवाइड करना है गिवन टाइम से, ठीक है, ऑफ ईच स्टूडेंट। जैसे यहाँ पे करेक्ट वर्ड हमारे आ चुके हैं, ये हमारे करेक्ट वर्ड हैं, ठीक है। इसके लिए नेट स्पीड के लिए हम क्या करेंगे, इन्होंने फॉर्मूला जो दिया है उसके लिए वो है करेक्ट वर्ड्स मतलब 338, इसके अंदर यही है, इस सेल के अंदर जो हमारा पहला कैंडिडेट है इसके, और उसके बाद में डिवाइड, और फिर क्या करेंगे, हमें 10 मिनट का समय मिलता है, उसके लिए 10 मिनट, ये टाइम हमने डाल दिया, और फिर क्या कर देंगे, एंटर। जो हमारी नेट टाइपिंग स्पीड है वो आ गई 33.8। अब इसमें वही करना है हमें, फिर से कॉर्नर पे जाना है, प्लस का सिंबल आए तो नीचे की तरफ क्लिक के साथ ड्रैग, ठीक है। तो ये सभी बच्चों की हमारी क्या आ चुकी है, नेट टाइपिंग स्पीड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है फाइंड द सम ऑफ टोटल मिस्टेक्स। आपको क्या करना है, यहाँ पे इन्होंने एक फॉर्मूला पूछ लिया कि भाई सम का फॉर्मूला यहाँ पे आप लगा के दिखाइए। तो क्या करेंगे, टोटल मिस्टेक्स का सम पूछा है, तो यहाँ पे पहुंचे इस सेल के अंदर और फिर क्या करेंगे, यहाँ पे आपको लिखना है इज इक्वल टू देन सम। ओके, उसके बाद हम ब्रैकेट शुरू करते हैं और फिर कुछ नहीं करना, आपको यहां से जाना है और सिलेक्ट करना है पूरा जहां तक का आपको डेटा चाहिए। ठीक है, ऊपर वाली रो से और नीचे तक, यहां तक आपने सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद में इस ब्रैकेट को आप क्लोज कर देंगे और क्लोज करने के बाद डायरेक्ट एंटर दबाएंगे। तो ये आपका टोटल आ चुका है कि टोटल मिस्टेक्स कितनी हुई है सभी बच्चों के द्वारा। ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन था। आगे बढ़ते हैं। फाइंड द एवरेज ऑफ नेट स्पीड गोट बाय ऑल कैंडिडेट्स। ठीक है, हमें नेट स्पीड का एवरेज निकालना है। क्या करेंगे, यहाँ पे जाएंगे और नेट स्पीड के लिए इनका सभी का हमें एवरेज निकालना है। तो एवरेज का फॉर्मूला यहाँ पे हम टाइप करेंगे इज इक्वल टू एवरेज, AVERAGE। ठीक है, एवरेज आ गया। एवरेज आने के बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पे ब्रैकेट शुरू करेंगे और फिर वही जैसे हमने सम में किया था, इसको सिलेक्ट करेंगे सभी को और सिलेक्ट करने के बाद फिर इस ब्रैकेट को क्लोज करेंगे। क्लोज करने के बाद एंटर। तो ये हमारी सभी बच्चों की एवरेज आ चुकी है 38.7875। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा इसमें बोल्ड एंड सेंटर अलाइन द नेम कॉलम। जो हमारा नेम कॉलम है दोस्तों, हमें इसको क्या करना है, बोल्ड करना है और सेंटर लाइन करना है। तो इसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले कॉलम को सिलेक्ट करना होगा। आप इस कॉलम जो नेम है, कॉलम का जो लेबल है उसके ऊपर जाएंगे और जब ये एरो का निशान आपके सामने आए तो आप इस पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही हमारा ये कॉलम सिलेक्ट हो जाता है और सिलेक्ट होने के बाद हमें क्या करना है, इसको बोल्ड करना है और सेंटर लाइन करना है। इसके साथ में आपसे कह सकते हैं कि आप इसको इटैलिक कीजिए, आप इसको अंडरलाइन कीजिए, ठीक है, या फिर इसको आप राइट अलाइन कीजिए। इस तरीके से भी आपको बोला जा सकता है। तो ये हमने कर दिया इसको। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, देखते हैं। बॉर्डर द होल टेबल। ये भी बहुत बार पूछा जाता है, लगभग हर टेस्ट में पूछ ही लिया जाता है। इस तरह का कोई एग्जाम होता है तो आपको क्या करना है कि होल टेबल को आपको क्या करना है, बॉर्डर करना है। तो यहाँ से आप क्या करेंगे, आप अपनी टेबल को सिलेक्ट करेंगे, कंप्लीट टेबल को। क्या यहाँ हो गया। और सिलेक्ट करने के बाद में आप क्या करेंगे, यहाँ पे जो ये फॉन्ट के अंदर दिखाई दे रहा है आपको, यहाँ से आप बॉर्डर उठाएंगे, क्लिक करेंगे इस ड्रॉप डाउन बटन पे और फिर ऑल बॉर्डर सिलेक्ट करेंगे। जैसे आपने ऑल बॉर्डर सिलेक्ट किया, सारी की सारी जो हमारी टेबल थी वो सिलेक्ट हो गई है और इस पे बॉर्डर लग चुका है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, देख लेते हैं। हाईलाइट द टेक्स्ट टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट विद रेड। हमें जो टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट है, ये जो टेक्स्ट दिया गया है, इसको हमें कैसा कर देना है, रेड कलर में हाईलाइट करना है। ठीक है, तो हम इसको सिलेक्ट कर लेते हैं और सिलेक्ट करने के बाद में इसको हाईलाइट करना है तो ये है, और फॉन्ट कलर चेंज करना है तो ये है। ठीक है, हमें हाईलाइट करना है और कैसा करना है, रेड। ये हमारा कंप्लीट सिलेक्ट हो गया है और ये रेड कलर का हो गया। कई बार इसमें मर्ज का भी पूछ लिया जाता है। तो दोस्तों हमें क्या करना होता है, यहाँ से जैसे पूरा का पूरा ये एरिया सिलेक्ट किया, इसको हमें मर्ज करना है इन सेल्स को। तो यहाँ पे हम मर्ज एंड सेंटर पे क्लिक कर देंगे, ये मर्ज हो जाता है। जो भी सेल्स थी जिनके अंदर ये पूरा फैला हुआ था वो एक के अंदर मर्ज हो गया। ठीक है, अब ये अलग अलग सेल्स नहीं है। तो इस तरीके से आपसे सवाल पूछे जा सकते हैं। और इसके बाद में हम चलते हैं नेक्स्ट के ऊपर। यह हमारा पूरा सेपरेट शीट का काम था।
अब जब ये तीनों पोर्शन कंप्यूटर एफिशिएंसी हमारा क्लियर हो गया तो अब टाइपिंग टेस्ट का नंबर आता है। दोस्तों ये जो कंप्यूटर एफिशिएंसी अभी हमने सीखा है इसके पूरे 50 मार्क्स होते हैं और जो हमारा टाइपिंग टेस्ट है इसके भी 50 मार्क्स ही होते हैं, इसलिए दोनों का वेटेज इक्वल है। और जो मैंने आज आपको इस वीडियो में सिखाया है इफिशिएंसी टेस्ट के बारे में, इससे बाहर आने के चांसेस बहुत कम है। कोई एक दो क्वेश्चन आ जाए तो हो सकता है, अदरवाइज सारे के सारे इसके अंदर कवर हो चुके हैं। ठीक है, और अब जो बात हम करेंगे वो है टाइपिंग टेस्ट के बारे में। और दोस्तों ये एक दिन में सीखी जाने वाली चीज नहीं है, इसके लिए हमें कम से कम 1 महीना भर के लिए रेगुलर प्रैक्टिस की जरूरत होती है। ठीक है, कम से कम महीना। बाकी कुछ लोग इसको अगर थोड़ा सा ध्यान नहीं देते हैं तो 2 महीना 3 महीना भी इसको सीखने में और स्पीड बनाने में लग जाता है। ठीक है, तो मैं बताता हूँ टाइपिंग टेस्ट के बारे में आपको कि आपको क्या करना चाहिए, इसके बारे में क्या क्या मुख्य बातें हैं। ठीक है, तो यहाँ पे फर्स्ट जो चीज है वो है, फर्स्ट ऑफ ऑल इफ यू डोंट नो हाउ टू टाइप यू शुड ज्वाइन एन टाइपिंग इंस्टीट्यूट फॉर लर्निंग टाइपिंग और यूज ऑनलाइन वेबसाइट्स और सॉफ्टवेयर्स फॉर लर्निंग दिस स्किल। दोस्तों अगर आपको नहीं पता कि टाइपिंग कैसे होती है और आप टाइपिंग करना बिल्कुल नहीं जानते तो आपको या तो टाइपिंग इंस्टीट्यूट ज्वाइन करना चाहिए या फिर ऑनलाइन वेबसाइट्स या सॉफ्टवेयर का सहारा लेना चाहिए शुरू में टाइपिंग सीखने के लिए। फॉर डिटेल इंफॉर्मेशन ऑफ दीज ऑनलाइन वेबसाइट्स वॉच द वीडियो आई हैव मेड अर्लियर। और आपको अगर इस तरह की जानकारी चाहिए, इसके बारे में पूरी जानकारी चाहिए, तो आप मेरा पहला बनाया हुआ वीडियो इसके बारे में है जो आप देख सकते हैं। ठीक है, जो मेरे इसी चैनल के ऊपर है। दूसरा जो मुख्य पॉइंट है वो ये है कि विद इन 3 to 5 days you will be familiar with the keys position of your keyboard, or in other words we can say that you have learned that how to type। मतलब सीधी सीधी बात यह है कि 3 से 5 दिन के अंदर अंदर आप जो आपकी जो कीबोर्ड की की हैं उनके बारे में आप फेमिलियर हो जाएंगे कि हमारी किस फिंगर के नीचे कौन सी की आती है। ठीक है, और आपकी स्पीड नहीं रहेगी लेकिन आप बिना देखे उसको टाइप करना शुरू कर देंगे। ठीक है, अब तीसरी चीज क्या है, डोंट लुक एट द कीज ऑफ द कीबोर्ड एंड डोंट यूज बैकस्पेस की व्हाइल यू आर टाइपिंग। इफ once you adopt this habit of looking at the keyboard while typing and pressing backspace key, it will not leave you easily and it will affect both your typing speed and accuracy। दोस्तों यही सबसे मेन कारण होता है हमारा इस टाइपिंग टेस्ट एग्जाम में फेल होने का, कि हम कीबोर्ड की तरफ देखकर टाइपिंग करते हैं जिससे हमारी स्पीड तो अफेक्ट होती ही है, उसके साथ साथ हमारा एक्यूरेसी भी अफेक्ट होता है इससे। ठीक है, और एग्जाम के अंदर आपको बैक स्पेस की नहीं मिलेगी कि आप उसको बैक स्पेस की का यूज करके गलत लिखे हुए वर्ड्स को हटा सकें। ठीक है, तो यहाँ पे आप शुरू से ही अपने कीबोर्ड का भी बैक स्पेस की या तो निकाल के रख दें और या फिर उसको दबाने की कोशिश ना करें। ठीक है, और आगे चलते हैं 4th पॉइंट पे। नाउ it's time to improve your typing speed and accuracy. Use Notepad. It is an inbuilt application of Microsoft Windows for typing practice. You need not to install any other typing software for typing practice. So practice with a piece of text of 400 to 500 words written on a paper. Set the time 10 minutes and do it at least 10 times in a day. Next day practice in the same way, but the piece of text should not be same. Follow this process regularly. You will find your typing speed in the end of 1 month at least 35 to 40 words per minute with more than 95% accuracy। दोस्तों इसमें एक चीज बताई गई है कि जब भी आप अपनी टाइपिंग मतलब आप टाइपिंग करना सीख गए हैं लेकिन आपको अपनी टाइपिंग स्पीड बढ़ानी है इस एग्जाम को क्लियर करने के लिए, और वो भी एक्यूरेसी के साथ, तो आप क्या करेंगे, आप MS वर्ड में टाइप नहीं करेंगे या फिर कोई और सॉफ्टवेयर हो उसमें टाइप नहीं करेंगे। अब आप नोटपैड का यूज करेंगे जो कि विंडोज के अंदर इनबिल्ट होता है, और टाइपिंग प्रैक्टिस के लिए आप एक पेपर लेंगे, पेन लेंगे और नेट से या फिर कहीं से भी आपकी बुक से आप 400 to 500 वर्ड्स का एक पैराग्राफ, एक टेक्स्ट
उसके ऊपर लिखेंगे और उसको लिखने के बाद में फिर 10 मिनट का आप अपना टाइम सेट करेंगे और कम से कम एक दिन में आप उसको 10 बार टाइप करेंगे। ठीक है, हर रोज आपको यही प्रैक्टिस करनी है, लेकिन जो हमारा टेक्स्ट होता है ये हर रोज नया होना चाहिए। ठीक है, जिससे कि अलग अलग वर्ड्स की आप प्रैक्टिस कर सकें। ठीक है, और इससे क्या होगा कि आप एक महीने भर के अंदर आपकी जो टाइपिंग स्पीड है वो 35 से 40 वर्ड्स पर मिनट हो जाएगी और आपकी एक्यूरेसी 95% से ज्यादा ही रहेगी। ठीक है, और जैसे जैसे आप और समय देंगे अपनी इस रेगुलर प्रैक्टिस को, तो आपकी टाइपिंग स्पीड 50 to 60, 70 वर्ड्स तक भी चली जाएगी। और लास्ट हमारा जो महत्वपूर्ण जो पॉइंट है वो है, last but not least tips for the day is that imagine you are typing at examination center whenever you practice at your home, and imagine you are typing at your home whenever you are typing at the examination center. Success will be yours. तो दोस्तों यहाँ पे सबसे जो बड़ी चीज है और सबसे महत्वपूर्ण चीज है वो ये है कि जब भी हम एग्जाम में बैठते हैं तो कुछ लोगों को बहुत ज्यादा हेजिटेशन हो जाता है, और उस हेजिटेशन की वजह से अगर हमारी घर पे टाइपिंग स्पीड 40 से 45 से आ रही है तो वो वहाँ पे एग्जाम टाइम पे हमारी 30 भी नहीं आ पाती है। तो इसलिए जो एग्जाम टाइम का जो फियर है, जो हेजिटेशन है, उसको आप घर पे छोड़ के जाएं और सोचें कि हाँ, हम जब एग्जाम में बैठे हैं तो हमें ऐसा लगना चाहिए कि हम घर पे बैठ के ही मौज मस्ती से टाइप कर रहे हैं आराम से, किसी तरह का कोई बर्डन हमारे दिमाग पे ना हो। अगर बर्डन होगा, घबराहट में हम टाइप नहीं कर पाएंगे, तो इस बात का हमेशा ध्यान रखें। और जब भी आप घर पे टाइप करें तो आपको हमेशा ये रखना चाहिए कि आप एग्जाम दे रहे हैं और आपको 10 मिनट में इस टेस्ट को क्लियर करना ही करना है। ठीक है, ये हमारा लास्ट होगा। इसके अलावा दोस्तों कुछ और भी चीजें हैं जिसके बारे में अभी आप लोगों के डाउट हैं, तो मैं उनको भी इसके अंदर शामिल कर रहा हूँ कि आप लोगों में से बहुत से लोग पूछ रहे हैं कि भाई टाइपिंग का जो मीडियम है, टाइपिंग टेस्ट किस मीडियम में हमें करना होगा। तो दोस्तों यहाँ पे जो नोटिफिकेशन के अंदर आया हुआ है उसके अंदर बताया गया है कि आपको या तो हिंदी में या फिर हिंदी और इंग्लिश बोथ लैंग्वेजेस में से किसी में भी आपसे टाइप करवाया जा सकता है। तो अगर आपकी प्रैक्टिस हिंदी की है दोस्तों, हिंदी की अगर प्रैक्टिस है तो कोई बात है ही नहीं, फिर तो बहुत अच्छी बात है। और अगर हिंदी की प्रैक्टिस के साथ साथ आपकी इंग्लिश की भी प्रैक्टिस है दोस्तों, यहाँ पे जो ऑप्शन है ना वो इंग्लिश के ऊपर है बस, कि इंग्लिश में ही अगर आपने टाइपिंग सीख रखा है और डिपार्टमेंट ने कह दिया कि आपको हिंदी में टाइप करना है तो फिर आप फंस जाते हैं। ठीक है, और डिपार्टमेंट ने ये कहा हुआ है कि आपसे हिंदी में तो आपको आनी चाहिए, तो वो तो अच्छी बात है ना। ठीक है, अगर आपको हिंदी में टाइपिंग आती है तो आप कर जाएंगे अच्छे से। अगर आपको इंग्लिश में आती है तब जाके वहाँ पे प्रॉब्लम हो सकती है। हो सकता है डिपार्टमेंट आपसे बोल दे कि आपको हिंदी में ही टाइप करना है। आपको वैसे दोनों की तैयारी होनी चाहिए। अभी तक जो टेस्ट हुए हैं उसके अंदर क्या है कि हिंदी और इंग्लिश दोनों आपको दिए गए हैं वहाँ पे एग्जाम टाइम पे, और आपको चूज करने के लिए बोला गया है कि आप चूज कीजिए इनमें से जिसमें आपको टाइप करना है, जिसमें आपको आती है टाइपिंग करना। ठीक है, लेकिन अब की बार उन्होंने कुछ थोड़ा सा इस बारे में सस्पेंस रख दिया है कि बच्चे हिंदी और इंग्लिश दोनों के अंदर टाइप करें। ठीक है, तो आपको दोनों के अंदर आनी चाहिए टाइपिंग, और हिंदी में आती है तो फिर कोई दिक्कत है ही। चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरी जो चीज है वो है कि जो हमारा टाइपिंग टेस्ट होता है इसमें समय कितना मिलता है दोस्तों। इसमें 10 मिनट का समय मिलता है, और कितने वर्ड्स या फिर इसमें जो डिप्रेशंस होते हैं वो हमें टाइप करने होते हैं, वो होते हैं कम से कम 8000 पर आवर की स्पीड से। ठीक है, 8000 पर आवर की स्पीड से हमें टाइप करना होता है, उसके हमें 20 मार्क्स मिलते हैं। और इससे ज्यादा हम जितने भी टाइप करेंगे, इससे ज्यादा स्पीड से हम जितना भी टाइप करेंगे उसके हमारे मार्क्स 50 तक बढ़ते हुए चले जाएंगे। ठीक है, जितना ज्यादा टाइपिंग होगा उतना ही ज्यादा हमारे मार्क्स आएंगे। ठीक है दोस्तों, तो ये था कंप्लीट इस टेस्ट के बारे में इंफॉर्मेशन, और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको इस टेस्ट के बारे में अब आपके सवाल क्लियर हो गए होंगे। जो भी डाउट्स थे वो
समाप्त हो गए होंगे। और अगर फिर भी आपका कोई डाउट रह जाता है, किसी भी तरह की कोई क्वेरी रह जाती है इस एग्जाम के रिगार्डिंग, तो आप हमसे कमेंट में बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। हम आपकी सभी तरह के जो भी डाउट्स हैं उनको क्लियर करने का प्रयास करेंगे। आपके आने वाले एग्जाम के लिए बेस्ट ऑफ लक दोस्तों, और हम यही प्रार्थना करेंगे कि आपका एग्जाम क्लियर हो और आप खुशी खुशी अपना एग्जाम क्लियर करते हैं जो पाते हैं। ठीक है, अंत में मैं बस यही कहूँगा कि हमारा चैनल है डीजे फुलफिल डिजायर्स, आप इसको सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इसी तरह की हम इंफॉर्मेशंस आप तक समय समय पर पहुँचाते रहते हैं जो कि एग्जाम से रिलेटेड होती हैं और एजुकेशनल वीडियोस ही हमारे होते हैं। ठीक है, थैंक्स फॉर वॉचिंग, सी यू इन आवर नेक्स्ट वीडियो, टिल देन बाय बाय।